हेलो गाइस, वेलकम टू पाकिस्तानी रिएक्शन चैनल। आज की वीडियो बहुत ज्यादा अमेजिंग होने वाली, इजराइल वर्सेस बांग्लादेश मिलिट्री कंपैरिजन। बहुत ज्यादा अमेजिंग ये वीडियो होने वाली। आज पता चलेगा कौन सी मिलिट्री जो है पावरफुल है। बांग्लादेश की आर्मी देखा जाए तो धीरे धीरे इस 2-3 सालों में जितनी इक्विपमेंट और जितना मतलब बांग्लादेश की आर्मी ने जितना ग्रो किया है तो वो सबके सामने है। और बांग्लादेश बहुत ज्यादा जो है फलस्तीन को भी सपोर्ट करता है, सही बात है। तो वो भी बड़ी बात है। तो दो कंट्रीज का कंपैरिजन देखते हैं, अमेजिंग वीडियो होने वाली। चैनल पे नए चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर जो वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, एक अच्छा सा कमेंट भी करें। चलिए जी देखते हैं इजराइल वर्सेज बांग्लादेश मिलिट्री कंपैरिजन। बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को शुरू करते हैं। হ্যালো বন্ধুরা, সবাইকে স্বাগতম জানাচ্ছি স্ট্রেঞ্জ বাংলার আরও একটি নতুন এপিসোডে। বন্ধুরা, আমাদের আগের ইসরায়েল এবং বাংলাদেশের মধ্যকার কম্প্যারিজন ভিডিওতে আপনারা অনেকেই বাংলাদেশ এবং ইসরায়েলের সামরিক শক্তির কম্প্যারিজন ভিডিও চেয়েছেন। তাই আমাদের আজকের ভিডিওতে আমরা ইসরায়েল এবং বাংলাদেশের মধ্যে সামরিক শক্তির কম্প্যারিজন করব। ইসরায়েলের মোট আয়তন হচ্ছে 22,145 বর্গ কিলোমিটার। ইসরায়েলের রাজধানীর নাম হচ্ছে তেল আভিভ। প্রায় 90 লক্ষ মানুষ বাস করেন ইসরায়েলে। অপরদিকে বাংলাদেশের মোট আয়তন হচ্ছে 1,48,460 বর্গ কিলোমিটার। বাংলাদেশের রাজধানীর নাম হচ্ছে ঢাকা এবং বাংলাদেশে প্রায় 17 কোটি মানুষ বসবাস করেন। ইসরায়েল সশস্ত্র বাহিনীর ডিফেন্স বাজেট হচ্ছে $24.8 বিলিয়ন মার্কিন ডলার। অপরদিকে বাংলাদেশ সশস্ত্র বাহিনীর টোটাল ডিফেন্স বাজেট হচ্ছে মাত্র $4 বিলিয়ন। ইসরায়েলের প্যারামিলিটারি মিলিটারি মিলিয়ে টোটাল মিলিটারি পার্সোনাল হচ্ছে 4,64,000। অপরদিকে বাংলাদেশের মিলিটারি সংখ্যা হচ্ছে 3 লাখ এবং প্যারামিলিটারি সংখ্যা হচ্ছে 69,95,000। বন্ধুরা, আপনারা জানলে অবাক হবেন যে বিশ্বের সবচেয়ে বড় প্যারামিলিটারি ফোর্সেস হচ্ছে বাংলাদেশের, এবং প্যারামিলিটারি ফোর্সেসের দিক দিয়ে বাংলাদেশ বিশ্বে 1 নম্বর র্যাঙ্ক করছে। ইসরায়েল আর্মির কাছে 2,200টি কমব্যাট ট্যাঙ্ক রয়েছে এবং বাংলাদেশ আর্মির কাছে রয়েছে 300টি। ইসরায়েলের কাছে আর্মড ভেহিকলস রয়েছে 56,500টি। অপরদিকে বাংলাদেশের কাছে রয়েছে 13,000টি। ইসরায়েলের কাছে সেলফ আর্টিলারি রয়েছে 400টি এবং বাংলাদেশের কাছে রয়েছে মাত্র 36টি। ইসরায়েলের কাছে রকেট প্রজেক্টার্স রয়েছে 300টি এবং বাংলাদেশের কাছে রয়েছে মাত্র 70টি। ইসরায়েল বিমান বাহিনীর কাছে টোটাল এয়ারক্রাফট রয়েছে 600টি। অপরদিকে বাংলাদেশ বিমান বাহিনীর কাছে রয়েছে মাত্র 204টি। ইসরায়েলের কাছে কমব্যাট যুদ্ধবিমান রয়েছে 320টি এবং বাংলাদেশের কাছে রয়েছে 54টি। ইসরায়েলের কাছে ফাইটার যুদ্ধবিমান রয়েছে 241টি এবং বাংলাদেশের কাছে রয়েছে মাত্র 47টি। ইসরায়েল বিমান বাহিনীর কাছে হেলিকপ্টার রয়েছে 127টি। অপরদিকে বাংলাদেশ বিমান বাহিনীর কাছে হেলিকপ্টার রয়েছে 65টি। ইসরায়েল নৌবাহিনীতে টোটাল যুদ্ধজাহাজ আছে 66টি। অপরদিকে বাংলাদেশ নৌবাহিনীর কাছে টোটাল যুদ্ধজাহাজ আছে 112টি। ইসরায়েল নৌবাহিনীর কাছে সাবমেরিন রয়েছে 5টি এবং বাংলাদেশ নৌবাহিনীর কাছে সাবমেরিন রয়েছে 2টি। फर्क भी नहीं है। और दूसरी बात यह है कि इसराइल के साथ जो सपोर्ट है, जो इक्विपमेंट, जो मिलिट्री की पावर और उनको जो सामान दिया जाता है वो दिया जाता है अमेरिका से, यूरोप से, फ्रांस से, पूरा यूरोप उनके साथ है। और ये बांग्लादेश तो सेल्फ मेड है ना, सेल्फ मेड है बांग्लादेश। तो हर एक चीज जो है मेड इन बांग्लादेश बनाता है। बांग्लादेश की अमेरिका के साथ भी इतनी खास नहीं बनती। बांग्लादेश चाइना और रशिया से जो है वो इक्विपमेंट ज्यादातर खरीदता है। तो उसके बाद भी देखा जाए और पैरा मिलिट्री की जो बात की गई है उसमें नंबर 1 है बांग्लादेश। मतलब उस तक कोई नहीं पहुंच सकता। और जो मिलिट्री की जो मतलब तादाद है देखा जाए तो वहां पर 4 लाख और बांग्लादेश की 3 लाख। एक बात है कि $24 बिलियन जो बजट है मतलब इसराइल का और 4 जो है वो बांग्लादेश का, मुझे लगता है बजट को बढ़ाना चाहिए बांग्लादेश को। बट बांग्लादेश और चीजों पे डेवलपमेंट पे भी लगा रहा है ना पैसे, तो वो मतलब कि बांग्लादेश इन चीजों में पड़ता नहीं है, मतलब जंग वगैरह। लेकिन वो अपने डिफेंस सिस्टम को, अपनी आर्मी को और भी ताकतवर बना रहा है। क्योंकि हमें पिछले मतलब 1 हफ्ते पहले हमने एक वीडियो बनाई थी, रिएक्शन किया था, इटली ने भी उसको ऑफर दिया था।
मतलब शेख हसीना को कि आप हम आपको वो मिलिट्री सामान देंगे, गन्स वगैरह जितने भी है इक्विपमेंट है वो हम आपको देंगे, तो वो उनको उसके ऊपर भी सोचना चाहिए और अपने जितने भी बजट है आर्मी के ऊपर वो बढ़ाना चाहिए यार। अगर एक बात है लेकिन अगर फलस्तीन या इसराइल के पास जो भी सामान आ जाए, लेकिन हम तो यही चाहेंगे कि अल्लाह आप उनको इस सफाहस्ती से मिटा दे। सही बात, क्योंकि उनके जो जुल्म शुरू किए हैं फलस्तीन के साथ वो, तो हम तो यार बांग्लादेश को सपोर्ट करेंगे, फलस्तीन को सपोर्ट करेंगे। सही बात है बिल्कुल, और ये $4 बिलियन के बजट में भी अगर बांग्लादेश ने इतना कुछ बना लिया, अगर ये फिर सिमिलर हो इसराइल के 24 से, तो फिर तो बांग्लादेश उससे 4 गुना ज्यादा अच्छा हो जाए। अगर इनकी ये बजट ज्यादा हो जाए तो फिर क्या होगा भाई, फिर क्या होगा, वही तो बात है। मतलब $4 बिलियन में इतना सब कुछ बांग्लादेश आर्मी ने कर लिया, अचीव कर लिया, तो बहुत ज्यादा अमेजिंग मतलब अचीवमेंट है बांग्लादेश के लिए, जबरदस्त। और हम तो चाहते हैं कि बांग्लादेश आर्मी और ज्यादा स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्ग हो। तो ये कंपैरिजन वीडियो, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।